तो कैसे हैं आप लोग। मैं नंबर वन प्रॉपर्टी गुरु से धीरेन्द्र सिन्हा। आज आए हैं हम सेक्टर 3 बट्टुक जी। फर्स्ट फ्लोर का फ्लैट है, 4 बेडरूम 4 बाथरूम, लग्जरी वर्क। और वर्क अभी समाप्त नहीं हुआ है, कुछ दिनों का या एक हफ्ते का वर्क बचा हुआ है, बाकी 2 से 4 दिन का ही वर्क है मेरे नॉलेज में। बाकी फ्लैट देखिए, काम देखिए, लोकेशन देखिए और लास्ट में प्राइस सुनिएगा। प्राइस ज़रूर हम बताएंगे और भी कुछ बताएंगे, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। शेयर, कमेंट और प्लीज़ रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलते हैं। ये आपकी मेन एंट्री है, अभी काम चल रहा है। और आपको फिर अगेन मैं बता दूं कि जैसे कि हमने बिजली का ही बताया था कि वायर तक हम चेंज करते हैं, तो हमारा जो काम होता है सिर्फ ईंटे के ईंटे रह जाते हैं, बाकी सब कुछ चेंज करते हैं। ये आपका डोर है, मेन डोर, इसमें अभी लॉक वगैरह लगना बाकी है। ये आपका ड्राइंग डाइनिंग। आपको ड्राइंग डाइनिंग पहले बाहर का काम दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप खड़े हैं, ये आपका ड्राइंग एरिया हो गया। बिल्कुल ब्रांडेड काम किया है और काम अभी चल ही रहा है। आप देख रहे होंगे काम अभी बिल्कुल समाप्त नहीं हुआ है। कुछ ये नहीं लगता आपका, ये ड्राइंग डाइनिंग के साथ किचन है, यहाँ पे बना हुआ है। किचन में चलते, किचन का पहले आपको साइज है। यहाँ पे शायद फ्रीज का जगह दिया गया है और फुल्ली मॉडलर किचन है। जैसा फिर मैं अगेन कह रहा हूँ कि हम वायर भी आपको दिखा रहे हैं, इसलिए दिखाने का है कि हम पिछला कोई भी चीज़ पुराना आइटम नहीं रखे हुए, हर एक चीज़ चेंज होता है। तो इसलिए यहाँ पे चिमनी का चिमनी लगेगा, यहाँ पे गैस बर्नर, ये सारा नीचे का नया काम किया हुआ है। यहाँ पे आपका डाइनिंग लग जाएगा यहाँ पे। और किचन के बाहर से आप ड्राइंग डाइनिंग का देखो कैसे दिखता है। वो मेन गेट हो गया। ड्राइंग डाइनिंग से पहले और किचन से पहले मैं आपको रूम है वो सारे रूम वगैरह आपको दिखाता हूँ। पहले चलते हैं फर्स्ट रूम में। और फर्स्ट रूम लेफ्ट हाथ में है। ये एंट्री करते ही है किचन से पहले, ये आपका एंट्री करते हैं तो आपका फर्स्ट बेडरूम आ गया। यहाँ पे बाथरूम का भी स्पेस है, ये बाथरूम में सारे चीज़ लगेंगे, अभी लगा नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं पाइपलाइन वगैरह भी हमने सारा चेंज किया हुआ है, सारा चेंज हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इसमें भी पूरी फिटिंग लगनी है। मैंने बताया था कि कुछ हफ्तों का, एक हफ्ते 1.5 हफ्ते का इसमें काम बाकी है। ये जैसे अलमारी का है, इसमें अभी शीशा मिरर लगेगा जैसे लिखा भी हुआ है। तो ये अलमारी है, काफ़ी बड़ी अलमारी बनाएगी, पर इसका भी फिनिशिंग बाकी है। और काफ़ी बड़ा विंडो बनाया गया है। आपको मैं दिखाऊं, पहले स्पेस देख लो, ये स्पेस है। एंड विंडो देखिए कितना बड़ा दिया गया है। विंडो पूरी एक साइड का उन्होंने विंडो ही दे दिया है। ये विंडो आपका सोसाइटी पार्क के तरफ खुलता है और सोसाइटी का गेट है। दोनों साइड चारों तरफ से ये पूरा विंडो दिया गया है। पहले आई थिंक मेरे ख्याल से बालकनी था तो रूम को बड़ा कर दिया गया है और विंडो दे दिया गया, तो बालकनी का भी मजा है और साइज भी बड़ा हो गया। यहाँ पे टीवी का लगाया गया। ये फर्स्ट बेडरूम, फर्स्ट बाथरूम था। एंड फिर लेफ्ट में जाते हैं, यहाँ पे इन्होंने कुछ लगाने के दे दिया गया है। और ऊपर का वर्क आप देखो, ये मेन डोर का मेन गेट हो गया। एंड राइट लेते ही आपका 2 बेडरूम शुरू होता है। पहला बेडरूम हो गया, ये सेकेंड बेडरूम है। और इसके साथ भी बाथरूम अटैच है,
पर बाथरूम में अभी कुछ भी लगा नहीं है, अभी इसका काम होना बाकी है। सारा न्यू ब्रांडेड काम होगा, सारा ब्रांडेड सील लगेगा। अभी धीरे 1 हफ्ते 2 हफ्ते का काम बाकी है। ये कबर्ड है इधर, बिल्कुल ब्रांडेड न्यू वर्क अभी चल ही रहा है। 1 हफ्ते से 1.5 हफ्ते का बाकी है बस। ये तीसरा बेडरूम, एंड आपका ये बाथरूम इसमें भी अटैच है और इसके साथ काफ़ी कवर्ड बना दिया गया है और इसके साथ काफ़ी बड़ी बालकनी है। बालकनी का नीचे का पहले आप देख लो। एंड बालकनी का लुक, फर्स्ट फ्लोर का फ्लैट है तो इसका व्यू ज़बरदस्त है। कोई पावर बैकअप से लिफ्ट का लेना देना नहीं है। ये फर्स्ट फ्लोर का आपका फ्लैट है। आज वेदर भी बहुत ही अच्छा है, दिल्ली का वेदर, खास करके द्वारका में आज बादल और बारिश हो रही है तो काफ़ी अच्छा वेदर है। ये आपका फर्स्ट फ्लोर का लोकेशन हो गया। राइट में आपका ये शॉप खुला है और मेन रोड की है ये लोकेशन है। काफ़ी अच्छी बालकनी है, व्यू है। ये तीसरी बेडरूम था। एंड 4th बेडरूम में, चौथे बेडरूम में चल रहे हैं। डाइनिंग का भी काफ़ी अच्छा स्पेस दिया गया है। अब ये चौथा बेडरूम है। जैसे कि बताया कि 4 बेडरूम 4 बाथरूम। इसका भी आप साइज़ देख सकते हैं। मैंने गेट पे खड़ा हो गया और ये आपका साइज़ है। एंड इसमें भी काफ़ी अच्छा इन्होंने बना रखा है टीवी के लिए, देख सकते हैं। एंड कवर्ड बना हुआ है, काफ़ी सुंदर प्यारा सा कवर है जिसमें कलर काफ़ी अच्छा दिया गया है, लाइट कलर दिया गया है। और ये काफ़ी बड़ी विंडो, और इसके में भी बाथरूम में चारों बाथरूम में फिटिंग नहीं हुई है, सारा फिटिंग लगेगा। काम अभी बाहर का काम ख़त्म हुआ है। पाइपलाइन आप देख सकते हैं, सबका पाइपलाइन चेंज हुआ है, सारे पाइपलाइन चेंज हुए हैं। इलेक्ट्रिसिटी का सारा वायर चेंज हुआ है, फ्लोरिंग चेंज है, वुडन चेंज है, फॉल सीलिंग किया गया है, मॉड्यूलर किचन है। एंड किचन के साथ आपका ये स्पेस होता है जो आप कोई भी यूटिलाइज कर सकते हैं, यूज में ला सकते हैं। और एक छोटी सी बालकनी है किचन के साथ, ये वॉशिंग एरिया बना सकते हैं। एंड ये सामने की सोसाइटी का पार्क व्यू है। आपके इस फ्लैट के सामने कोई भी फ्लैट नहीं है, कोई भी आपका बालकनी किसी सोसाइटी का नहीं है। चाहे बड़ी बालकनी में हम गए थे, किचन के साथ बालकनी जो थी, या ये बालकनी, तो ये आपका ये बट्टुक जी अपार्टमेंट है। 4 बेडरूम 4 बाथरूम और 1 से 1.5 हफ्ते का बस इसमें काम बचा हुआ है। वो भी बाथरूम का मेरे ख्याल से काम बचा हुआ है, बाकी सारा काम इनका फिनिशिंग हो गया है, बिल्कुल न्यूली वर्क है। अब इतने हैं, इसकी आस्किंग प्राइस है 2,50,00,000। मैं फिर से बता रहा हूँ, बट्टुक जी फर्स्ट फ्लोर सेक्टर 3, 4 बेडरूम 4 बाथरूम, लग्जरी वर्क काम किया हुआ है, आप खुद देख रहे हो वीडियो में। और इसकी आस्किंग है 2,50,00,000। तो वीडियो को पूरा देखें, स्किप मत कीजिएगा, लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।